Assalamu alaikum students, welcome back with another lesson in class 9 English. आज हम यूनिट 2 की कंप्लीट उर्दू ट्रांसलेशन करेंगे. तो यूनिट 2 है पेट्रियाटिज्म. सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद उर्दू ट्रांसलेशन ऑफ दिस लेसन. सो वी स्टार्ट विद द फर्स्ट पैराग्राफ. Patriotism means love for the motherland or devotion to one's country. A patriot loves his country and is willing to sacrifice when the need arises. The word patriot comes from the Latin word patriota, which means countryman. It is considered a commendable quality. आइए अब कुछ अल्फाज के मीनिंग्स देख लेते हैं. पेट्रियोटिज्म मीन्स लव फॉर कंट्री, हुब्बल वतनी, वतन से मोहब्बत. मदरलैंड मीन्स मदर कंट्री. अ कंट्री वेयर समवन इज बॉर्न, मादरे वतन. डिवोशन मीन्स लॉयल्टी और अटैचमेंट, वफादारी. पेट्रियोट मीन्स the one who loves his country, muhibbul watan, watan se mohabbat karne wala. Willing means eager or ready, tayar. Sacrifice means to give up, chhod dena, de dena, qurban kar dena. Latin is an old roman language, aur urdu mein isko hum kehte hain latini zuban. Commendable means praiseworthy or admirable, काबिल तारीफ, तारीफ के काबिल, काबिल सताइश. अब हम इन मीनिंग्स को माइंड में रखते हुए पैराग्राफ को उर्दू में ट्रांसलेट करते हैं. Patriotism means love for the motherland or devotion to one's country. हुब्बुल वतनी का मतलब मादरे वतन के लिए मोहब्बत या अपने मुल्क से वफादारी है. अ पेट्रियट लव्स हिज कंट्री एंड इज विलिंग टू सेक्रीफाइस व्हेन द नीड अराइजेस. एक मुहब्बे वतन अपने मुल्क से मोहब्बत करता है और जब भी जरूरत पड़े कुर्बानी देने के लिए तैयार रहता है. द वर्ड पेट्रियट कम्स फ्रॉम द लेटिन वर्ड पेट्रियोटा, विच मीन्स कंट्रीमैन. लफ्ज मुहिब्बुल वतन लातीनी जबान के लफ्ज पेट्रियोटा से निकला है, जिसका मतलब हम वतन है. इट इज कंसिडर्ड अ कमेंडेबल क्वालिटी, ये एक काबिल तारीफ खूबी समझी जाती है. नाउ वी मूव ऑन टू द सेकेंड पैराग्राफ. Patriotism gives people the strength and courage to safeguard the interest of the country and nation. For a patriot, the sovereignty, integrity, and the honor of the country are of supreme values on which no compromise can be made. Patriots render sacrifice for the preservation and protection of these values. Now let's have a look on meanings of the words. Safeguard means to protect, hifazat karna. Sovereignty means highest power, iktidar e ala ya khud mukhtari. Integrity means being undivided, mutahid ya salimiyat. Honor means respect, izzat, ehtiram. Supreme means highest, ala, ala tareen. Render means to provide, de dena, provide karna, muhayya karna. Preservation means protection, aur urdu mein hum ise kahenge hifazat. Ab paragraph 2 ko hum ट्रांसलेट कर लेते हैं उर्दू में.
Patriotism gives people the strength and courage to safeguard the interests of the country and nation. उबल वतनी लोगों को मुल्क और कौम के मफाद की हिफाजत करने की ताकत और हौसला देती है. For a patriot, the sovereignty, integrity and the honor of the country are of supreme values on which no compromise can be made. एक मुहब्बे वतन के लिए मुल्क की इक्तदार आला, सालमियत और एहतराम बहुत आला इक्तदार हैं जिन पर समझौता नहीं किया जा सकता. Patriots render sacrifice for the preservation and protection of these values. मुहब्बे वतन लोग इन इक़दार की हिफाजत के लिए कुर्बानियां देते हैं. Now, paragraph number 3. कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वॉज अ नेशन बिल्डर एंड अ ग्रेट पेट्रियट. He wanted to protect the values, culture and traditions of the Muslims of the subcontinent. He gave the Muslims a sense of identity by securing a separate homeland for them. He said, "We must develop a sense of patriotism which galvanizes us all into one united and strong nation." कल्चर मीन्स सिविलाइजेशन या उर्दू में हम इसे कहेंगे सकाफत. ट्रेडिशंस मीन्स कस्टम्स रवायात. आइडेंटिटी मीन्स इंडिविजुअलिटी शनाख्त. होमलैंड मदर कंट्री मादरे वतन. गैल्वनाइज मीन्स एक्साइट जोश दिलाना उबारना. यूनाइटेड मीन्स अनडिवाइडेड मुतहद. कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना वॉज अ नेशन बिल्डर एंड अ ग्रेट पेट्रियट. कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना एक कौम के मेहमान और एक अजीम मुहब वतन थे. ही वॉन्टेड टू प्रोटेक्ट द वैल्यूज कल्चर एंड traditions of the Muslims of the subcontinent. वो बरे सगीर के मुसलमानों की इकदार सकाफत और रवायात का तहफ्फुज़ करना चाहते थे. He gave the Muslims a sense of identity by securing a separate homeland for them. उन्होंने मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन हासिल करके उनको शनाख्त का एहसास दिया. He said, "We must develop a sense of patriotism which galvanizes us all into one united and strong nation." आपने फरमाया हमें हुब्बुल वतनी का एहसास पैदा करना चाहिए जो हम सबको एक मुतहद और मजबूत कौम बनाने पर उबारता है. Now, the paragraph number 4. The spirit of patriotism makes us stay alert in the wake of foreign invasion. In the history of Pakistan, there are many instances when people laid their lives for the defense of the country. In the wars of 1965, 1971 and the Kargil war, many brave soldiers gave their lives in an attempt to protect the homeland. Captain Muhammad Sarwar, Major Tufail Muhammad, Major Aziz Bhatti, Pilot Officer Rashid Minhas, Major Muhammad Akram, Major Shabir Sharif, Sowar Muhammad Hussain, Lance Naik Muhammad Mehfooz, Captain Colonel Sher Khan and Havildar Lalek Chand all embraced martyrdom while fighting bravely for their motherland. All of them were awarded Nishan-e-Haider, the highest military award given to
great patriots who lay down their lives for the country. Now let's have a look on words with their meanings. In the wake of means following, baad mein aane wala, ya uska murdu mein kahenge ke tanazur mein. Invasion means attack, hamla. Instances means examples, misale. Soldiers means army persons, sipahi. Attempt, try, koshish. Embrace, accept happily. खुशी से कबूल करना, गले लगाना. Martyrdom, dying on the right path. सीधे रास्ते पर चलते हुए दुनिया से रुखसत हो जाना, शहादत. उर्दू में हम इसे कहेंगे शहादत. Now let's translate paragraph number 4 into Urdu. The spirit of patriotism makes us stay alert in the wake of foreign invasion. उबलवतनी का जज्बा हमें गैर मुल्की हमले के तनाजुर में चौकस रखता है. In the history of Pakistan, there are many instances when people laid their lives for the defense of the country. पाकिस्तान की तारीख में ऐसी बहुत सी मिसालें हैं जब लोगों ने मुल्क के दिफा के लिए अपनी जानें दी. इन द वॉर्स ऑफ 1965, 1971 एंड द कारगिल वॉर, मैनी ब्रेव सोल्जर्स गेव देयर लाइव्स इन एन अटेम्प्ट टू प्रोटेक्ट द होमलैंड. 1965, 1971 और कारगिल की जंगों में बहुत से बहादुर सिपाहियों ने मादरे वतन की दिफा की कोशिश में अपनी जाने दी. कैप्टन मोहम्मद सरवर, मेजर तुफेल मोहम्मद, मेजर अजीज भट्टी, पायलट ऑफिसर राशिद मिनास, मेजर मोहम्मद अकरम, मेजर शबीर शरीफ, सवार मोहम्मद हुसैन, लांस नायक मोहम्मद महफूज, कैप्टन कर्नल शेर खान एंड हवलदार लालिक जान, ऑल एम्ब्रेस्ड मार्टिरडम वाइल फाइटिंग ब्रेवली फॉर देयर मदरलैंड. तो ये नाम हैं उन तमाम सिपाहियों के, कैप्टन मोहम्मद सरवर, मेजर तुफेल मोहम्मद, मेजर अजीज भट्टी, पायलट ऑफिसर राशिद मिनास, मेजर मोहम्मद अकरम, मेजर शबीर शरीफ, सवार मोहम्मद हुसैन, लास्ट नायक मोहम्मद महफूज, कैप्टन कर्नल शेर खान और हवलदार लालिक जान. ऑल एम्ब्रेस्ड मार्टिरडम वाइल फाइटिंग ब्रेवली फॉर देयर मदरलैंड. सब ने मादरे वतन के लिए बहादुरी से लड़ते हुए शहादत को गले से लगाया. ऑल ऑफ देम अवार्डेड निशान हैदर. उन सबको आला तरीन फौजी एजाज निशान हैदर से नवाजा गया. द हाइस्ट मिलिट्री अवार्ड गिवन टू ग्रेट पेट्रियाट्स हु ले डाउन देयर लाइव्स फॉर द कंट्री, जो कि उन अजीम मुहिबान वतन को दिया जाता है जो मुल्क के लिए अपनी जानें कुर्बान करते हैं. नाउ वी हैव द लास्ट पैराग्राफ ऑफ दिस यूनिट विच इज पैराग्राफ नंबर 5. पेट्रियाटिज्म देयरफॉर इज नॉट जस्ट अ फीलिंग, इट इज अ लाइव स्पिरिट that continuously inspires and guides a nation. In the words of S.W. Scott, a man devoid of patriotic spirit is like the one who breathes there the man with soul so dead, who never to himself had said, this is my own, my native land. Life spirit means live emotion. उर्दू में हम इसे कहेंगे वलवला या जिंदा जज्बा. इंस्पायर मीन्स टू मोटिवेट, उभारना. डिवाइड, लैकिंग, कमी होना. नेटिव लैंड मीन्स मदर कंट्री, अ कंट्री वेयर समवन इज बॉर्न, मादरे वतन. नाउ लेट्स ट्रांसलेट द पैराग्राफ इनटू उर्दू. पेट्रियोटिज्म देयरफॉर इज नॉट जस्ट अ फीलिंग, इसलिए हुबल वतनी महज इस एहसास नहीं है. इट इज़ अ लाइव स्पिरिट
that continuously inspires and guides a nation. ये ऐसा जज्बा है जो एक कौम में मुसलसल जोश पैदा करता है और उनकी रहनुमाई करता है. In the words of S.W. Scott, a man devoid of patriotic spirit is like the one who, S.W. Scott के अल्फाज में, जो आदमी who breathes there the man with soul so dead, जो सांस तो लेता है मगर उसकी रूह इस कदर मुर्दा हो चुकी होती है. Who never to himself had said, कि कभी उसने खुद से भी ये नहीं कहा होता, this is my own, my native land, कि ये मेरा वतन है, मेरा मादरे वतन है. Dear students, I hope कि आपको unit 2 की उर्दू ट्रांसलेशन को समझने में हेल्प मिली होगी. अगर आपके कोई भी सजेशंस हों या क्वेश्चंस हों तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं. थैंक्स फॉर वॉचिंग.